फुरकान भाई, जिसमें R32 गैस पड़ भी हो, उसका बैक प्रेशर कितना होना चाहिए? उसका बैक प्रेशर रनिंग बैक प्रेशर जो है 130 से 160 तक जा सकता है, वो भी टेम्परेचर के हिसाब से। अच्छा, तो अभी इसमें अभी बैक देखो, प्रेशर अभी कितना आ रहा है? 140 चल रहा है, देखो बैक प्रेशर। अभी थोड़ा मौसम गर्म है इसलिए 140 चल रहा है। थोड़ा इसका ठंडा हो मतलब जाएगा इसमें चल रहा गैस पूरी हो चुकी है है। हाँ जी, है ना? हाँ जी। ठीक है। डैगन का इन्वर्टर एसी है R32।